हेलो एवरीवन। आज है डे 4 और हम आपको बताएंगे किस एयरलाइन में हायरिंग चल रही है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, रियाद, इंडिगो और एयर इंडिया और आकाशा एयरलाइन की हायरिंग ओपन है। एयर इंडिया, आकाशा, रियाद में आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। इंडिगो में आप वॉक इन इंटरव्यू दे सकते हैं। शॉर्टलिस्ट होने पे आपको इंटरव्यू का मेल आएगा जिसमें आपके 3 to 4 राउंड्स होंगे। फर्स्ट राउंड में आपका इंट्रोडक्शन, ग्रूमिंग, हाइट, वेट, पीएमआई चेक होगा। सेकेंड राउंड में आपका इंग्लिश कम्युनिकेशन, आपके स्कार्स चेक किए जाएंगे। थर्ड राउंड होता है ग्रुप डिस्कशन जिसमें आपकी एक्टिविटी, टीम वर्क और आपका एटीट्यूड चेक किया जाएगा। फाइनल राउंड 1-on-1 होता है। उसके बाद सिलेक्शन के बाद आपको मेडिकल और बैकग्राउंड वेरिफिकेशन का मेल आएगा जिसमें आपको मेडिकल क्लियर करना होगा। इंटरव्यू क्लियर करने के बाद आप कैबिन क्रू की ट्रेनिंग स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको कैबिन क्रू की गाइडलाइंस के बारे में बताएंगे। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें फॉर मोर अपडेट्स।